लोग आपके दीवाने हो जाएंगे, बस ये 5 काम कर लो। नंबर 1, लोग आपको हल्के में लेना छोड़ देंगे जिस दिन आप कम बोलकर काम की बात बोलने लगेंगे। नंबर 2, आपकी वैल्यू उसी दिन बढ़ेगी जिस दिन आप खुद को हर किसी के लिए आसानी से उपलब्ध नहीं रखेंगे। नंबर 3, भीड़ में अलग दिखना है तो शोर मत करो, खुद पर काम करो, वही सबसे तेज आवाज होती है। नंबर 4, लोग तभी इज्जत करना सीखते हैं जब आप खुद को कम नहीं, सही जगह पर देते हैं। नंबर 5, चुप रहना कमजोरी नहीं होता, अक्सर ये समझदारी और गहराई की सबसे बड़ी निशानी होता है। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।